नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रिक पॉइंट में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त शाहबाज मलिक और आज मैं आपको टी सीरीज का होम थिएटर ठीक करना सिखाऊंगा। हमने पहले भी होम थिएटर यानी सब वूफर के ऊपर वीडियो बनाई है। इससे पहले हमने क्रिएटिव और इंटेक्स के होम थिएटर को भी ठीक किए हैं। अगर आप वह वीडियो देखना चाहते हैं तो आप ऊपर क्लिक करें। तो आइए हम इस वीडियो में आपको टी सीरीज का होम थिएटर ठीक करना सिखाते हैं। यह जो हमने टी सीरीज का होम थिएटर आज लिया है, जिसको हम ठीक करने वाले हैं, आप स्क्रीन में भी देख सकते हैं। इसके अंदर दिक्कत यह है कि इसमें यूएसबी ड्राइव नहीं चल रही है। जो पेन ड्राइव या फ्लैश ड्राइव लाकर आप अपने होम थिएटर में सॉन्ग सुनते हैं, वो इसकी खराब है। तो वो चीज़ आज हम इसकी ठीक करेंगे। तो सबसे पहले आप इसको ओपन कर लीजिए। तो आइए दोस्तों, अपने होम थिएटर को हम ओपन कर लेते हैं और इसका मदरबोर्ड बाहर निकाल लेते हैं। तो आइए मैं आपको इसके मदरबोर्ड में जो जो ज़रूरी इसके कंपोनेंट लगे हुए हैं उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो आप देखिए, इसमें फिल्टर कैपेसिटर्स लगे हुए हैं ऊपर बड़े बड़े, आप देख सकते हैं। इनका मेनली काम यही होता है कि आपके करंट को फिल्टर करते हैं। और इसके ऊपर एक छोटी सी लगी हुई है IC 4558 IC 4558, इसको बोलते हैं प्री एम्पलीफायर IC। और ये आपकी बेस को इंक्रीज करती है और फिल्टर करती है आपकी साउंड को। तो अगर आपकी होम थिएटर में बास कम आ रही है और या बेस फटी फटी आ रही है, तो आप इस IC को चेक करिए। ये भी हो सकता है कि आपकी ये IC खराब हो। अब आप नीचे देखिए, नीचे 3 IC लगी हुए हैं जिनका नंबर है IC 2030। ये होती हैं आपकी साउंड एम्पलीफिकेशन IC। इनका काम होता है साउंड को बढ़ाना। तो इनमें से जो राइट साइड में 2 IC लगी होती हैं, ये आपकी स्पीकर की साउंड को बढ़ाती हैं, और जो लेफ्ट साइड में IC लगी हुई है, ये आपके वूफर की साउंड को बढ़ाती है। तो ये दोस्तों, ये 3 चीज़ें हैं जो देख सकते हैं आप। ये IC हैं, 3 नीचे लगी हुई है और एक ये बीच में लगी हुई है, और फिल्टर कैपेसिटर। ये हमारे किसी भी, अगर आप कोई भी इंटेक्स का या क्रिएटिव का या फिलिप्स का कोई सा भी मॉडल लेंगे, तो इस तरह की IC आपको मिलेंगी। और उनके काम हम आपको मैं अभी बता ही चुका हूँ आपको। तो इस तरह से आप इनको चेक करिए और देखिए कि आपकी दिक्कत क्या है, क्या उसकी साउंड कम आ रही है, बेस फट रही है, या क्या दिक्कत आ रही है। तो एक जनरल इंट्रोडक्शन मैंने आपको दे दिया। जैसे ही मैंने पहले बताया है कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि USB अगर नहीं चल रही है इसकी, और पेन ड्राइव या USB आपकी नहीं डिटेक्ट कर रहा है, तो उस चीज़ को कैसे ठीक किया जाए। तो इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात कर रहे हैं। इसमें आप देखिए, इसमें एक IC लगी हुई है 7805। ये IC हमने फिलहाल ही अभी इसकी बदली है। इससे पहले यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ था 8055। ये जो 8055 ट्रांजिस्टर लगा हुआ था, यह दरअसल आपकी USB जो फ्लैश डिस्क होती है उसको कंट्रोल करता है। अगर आपकी फ्लैश डिस्क में कोई दिक्कत होगी तो आपको इस ट्रांजिस्टर को चेंज करना होगा। और ये जो हमने इसमें IC लगाई है, ये IC इस ट्रांजिस्टर से अच्छी तरह से काम करती है। काम करना दोनों का सेम ही है, लेकिन ये IC अच्छी तरह से काम करती है, इसलिए हमने ट्रांजिस्टर की जगह ये IC लगा दी। और अब हम इसको चला कर देखते हैं कि हमारा यह वूफर चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो जैसे ही हमने इसको पावर कॉर्ड में लगाया, और देखिए, आप देख सकते हैं हमारी पेन ड्राइव इसके ऊपर लगी हुई है और ये चल रही है, और हमारी पेन ड्राइव इसने डिटेक्ट करनी स्टार्ट कर दी। तो दोस्तों, बताने की बात केवल इतनी है कि हम केवल आपको कॉन्सेप्ट बता सकते हैं। आपको अपना होम थिएटर खुद ही ठीक करना पड़ेगा। हर तरह का कॉन्सेप्ट आप मेरी इस वीडियो में सीख सकते हैं। इसमें हमने आपके होम थिएटर में जो जो कंपोनेंट खराब हो सकते हैं उनको क्लैरिफाई कर दिया है, उनकी वर्किंग समझा दी है। बस आप ये देखें कि आपकी होम थिएटर में कौन सा फॉल्ट है, और जो फॉल्ट है वो फॉल्ट अब आपको हमारी वीडियो देख के पता चल जाएगा कि कौन सा कंपोनेंट क्या काम कर रहा है। तो और इस तरह से आप अपना होम थिएटर की दिक्कत या परेशानी को आराम से दूर कर सकते हैं।
फ्रेंड, अगर आपकी और कोई दिक्कत है और कोई इसके अलावा कोई दिक्कत है जो आपकी सॉल्व नहीं हो रही है, तो प्लीज़ आप कमेंट में हमें बताइए, हम उसका उत्तर देंगे आपको और आपको बताएंगे कि आप वह कमी किस तरह से दूर कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसको सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।